वाला रास्ता पड़ने वाला है केदाई वाटरफॉल। तो अभी हम सबसे पहले केदाई वाटरफॉल जाने वाला है। यहाँ ले लगभग 3 से 4 किलोमीटर दूर बचे हुए केदाई वाटरफॉल बने रहा। कुछ देर
केंदई जलप्रपात के मेन गेट देख सकत था अपन देख जा रहे हैं। जलप्रपात के टिकट काउंटर मन देख सकत था ऊपर ले केंदई जलप्रपात के नज़ारा कितना सुंदर दिखाई देते हुए। अभी बहुत ही ज़्यादा पानी गिरत है तब देखे में भी बहुत ही अच्छा लगत है। तो ए साइड से भी आप मन देख सकत था कि कितना सुंदर नज़ारा है यहाँ के। तो यहाँ आप मन एक बार आके अच्छे से घूम के एंजॉय कर सकत था और साथ ही साथ पिकनिक भी बना सकत था। तो अब आप मन दिखाने वाला है ड्रोन से केंदई झरना के व्यू।